अस्थमा आपकी जीवनशैली पर गंभीर प्रभाव डाल सकता है, जिससे सांस लेने में दिक्कत, थकान और दैनिक गतिविधियों में कठिनाई होती है। अस्थमा का कारण हो सकता है प्रदूषण, एलर्जी, धूल या आनुवांशिक कारण। लेकिन अब चिंता की कोई बात नहीं। पेश है नीड्स आस्थारिड कैप्सूल, एक संपूर्ण आयुर्वेदिक समाधान। यह अस्थमा को ठीक करता है और खांसी जुकाम से भी राहत दिलाता है। तो देर किस बात की, दिन में 2 बार एक कैप्सूल लें और स्वस्थ जीवन का आनंद लें। नीड्स आस्थारिड कैप्सूल, आपके स्वस्थ जीवन का साथी।